एक और नस्ल गोलू भाई के साथ देख सकते हैं। गोलू भाई क्या है ये नस्ल? ये मुखिया पटेट है। जैसे आपको नीचे काला पटेट दिखाया था ना, और उसकी तो क्वालिटी कुछ ज्यादा ही अलग है। बराबर। ये भी वही नस्ल वही है, पर एक कैटेगरी आ जाती है ना, लो कैटेगरी फर्स्ट सेकंड थर्ड वाली, वो तो फर्स्ट क्वालिटी दिखा दी थी आपको नीचे। बराबर। ये समझ लो एक तरीके से थर्ड क्वालिटी है। और आप इसकी पर है नस्ल वही आंखों का शौक कीजिए। आंखें बिल्कुल लाल हैं और चारों तरफ से ब्लैक है और बीच में फिर इसका जो हीरा वो लाल है, और गंडे आप देख सकते हैं। और आप पर का शौक करिए। स्पेशल चीज है, देखो आप।